So once again, hi everyone, good morning and welcome to this today's class. Today's topic is specifically for the one of the major topic called the import set. Okay, so what is the meaning of this import set? The meaning says, like we discussed yesterday, you want to transfer the 500 song from your laptop to your phone. Okay, so how you will do this thing? The thing is that you need to be connect to your phone with the laptop from the USB. You need to build up the connection. You need to be select the songs and shift to the mobile phone in the given location. Okay, so these basically these complete the functionality, the this complete process we cover in the three steps in ServiceNow. Okay, so when I say we are talking about the import set. Okay. So the basic purpose of import set is that if you want to bring any data, when I say the data means user data, user ke records, group ke records, department records, location records, title records, when you want to bring that data from the external party, external place. When I say the external place means, I'm talking about ki aapka data Excel sheet mein hai, aapka data CSV file mein hai, aapka data Word file mein hai, aapka data PDF format mein hai. When you want to bring that data into ServiceNow, we use the import set. From the interview perspective, this question will be asked to everyone, irrespective of either a developer or a consultant. What do you mean by the import set? Okay. So number one point is that in ServiceNow, we have functionality to bring our data through XML, through JSON, through CSV, and through the Excel file. Or iska pura ka pura ek process hai. This is a complete end-to-end process. So let's take example. This is my laptop. Okay, understand from the example side, then we go for the service now. In this example, I have at 500 songs. And I want to transfer this to 500 songs to the mobile phone. What you need to build up? Laptop or mobile ka connection, number one step. फोल्डर मैपिंग कि भाई लैपटॉप में ई ड्राइव के अंदर सॉन्ग्स का है उसको मोबाइल में सॉन्ग्स वाले फोल्डर में डालना है. यू आर डूइंग द फोल्डर मैपिंग. नंबर थर्ड पॉइंट, इफ एनी सॉन्ग ऑलरेडी एग्जिस्ट, अगर आपके मोबाइल फोन में वो गाना ऑलरेडी है, so what you will do, you will say don't copy this song, right? ठीक है. And fourth, run the copy. ये काम सबसे आखिर में होता है, उससे पहले तीनों काम हो जाते हैं मेरे. ठीक. So ये मेरे चार major step है laptop से mobile में song transfer करने के लिए. This complete process is called the import set with the help of the transform map. I'm again repeating, Tejal and Ishwari and everyone, I'm introducing two new words here, import set and the transform map. Transform map basically kya rehta hai, which do the mapping part, ki bhai laptop ka folder ko mobile ke folder se map karna. Let's take example. Before, आज से कुछ साल पहले, 10-12 साल पहले, we do the file transfer through the Bluetooth. When I open the Bluetooth in my phone and Santosh open the Bluetooth in his phone, then this folder mapping done automatically. They write the code in the background कि जो भी file आ रही है,
वो मेरे फोन में ब्लूटूथ का फोल्डर है उसमें जाके सेव हो जानी चाहिए, रिसीव्ड फाइल के अंदर सेव हो जाना चाहिए. सो दैट दे डन ऑटोमेटिकली. इट मींस दिस इज अ वन टाइम एक्टिविटी, नॉट रिक्वायर्ड अगेन एंड अगेन. दिस इज ऑल्सो वन टाइम एक्टिविटी, बट अगर आप सिर्फ गाने ही ट्रांसफर कर रहे हो, अगर आप डॉक्यूमेंट फाइल ट्रांसफर कर रहे हो तो काम नहीं करेगा ये वाला ऑप्शन, क्योंकि आपको डॉक्यूमेंट्स में डॉक्यूमेंट्स के नाम चेक करना है, उसके एक्सटेंशन चेक करने हैं, सॉन्ग में सॉन्ग के नाम चेक करने हैं, उसको एक्सटेंशन चेक करना है. सो दीज टू थिंग्स आर सेपरेट, बट ये वाला और ये वाला पार्ट हर बार आपको करना पड़ेगा. ठीक, कोई डाउट यहां तक? देन आई विल कम टू सर्विस नाउ टर्मिनोलॉजी, इनको कैसे यूज करते हैं. शिल्पी, तेजल, ईश्वरी, दीपेश, या गुड, संतोष नारायण, या गुड, ओके, दिस इज फाइन, ओके. सो व्हेन आई से, सो नाउ लेट्स कम टू द सर्विस नाउ पर्सपेक्टिव. ओके, सर्विस नाउ सेज, सपोज आई एम स्टार्टिंग ए कंपनी. ओके, लेट्स टेक एग्जांपल ऑफ दिस बैच. टुडे आई हैव 6 पर्सन इन माय बैच और 6 पार्टिसिपेंट इन माय बैच. ओके, आई वांट टू बिल्ड देयर यूजर नेम इन माय सर्विस नाउ. I can go and easily create that names. But grow with support of Santosh, I know. Okay. Tomorrow if this batch grow and I have 50 participants, it is tough for me to do the manual work again and again and again. Bar bar jaake sabka username banana is so tough. So what I'll do? Then I'll say, yaar, कुछ तो होना चाहिए, समथिंग शुड बी देयर, सम ऑटोमेशन शुड बी देयर, सम स्क्रिप्ट शुड बी देयर, सम मैपिंग शुड बी देयर, सो दैट इट कैन ब्रिंग द डेटा फ्रॉम एक्सेल शीट टू द सर्विस नाउ. ठीक है, सो व्हेन आई से द इंपोर्ट सेट, सो इसमें एक टर्म आगे आता है, इंपोर्ट सेट टेबल. व्हाट दिस टेबल मीन और व्हाट द पर्पस ऑफ दिस टेबल, this is your temporary table, means when you want to copy this 500 song, वो आपके मोबाइल फोन में सीधा फोल्डर में कॉपी नहीं होते, वो एक टेम्परेरी फोल्डर में कॉपी होते हैं सबसे पहले, and then from there it go to your actual folder. It means when I say मेरा डाटा एक्सेल शीट में पड़ा हुआ है, ठीक है गाइस, सोना मत अभी, इंपॉर्टेंट टॉपिक है. ठीक है, मैंने से कि मेरा डेटा एक्सेल शीट में पड़ा हुआ है, सो आई नीड टू ब्रिंग दैट एक्सेल शीट डेटा समवेयर इन माय सर्विस नाउ नंबर वन. और वो सर्विस नाउ में कहाँ आएगा, दैट इज माय काइंड ऑफ अ टेम्परेरी टेबल, जिसका मैं कहीं और यूज नहीं करता हूँ, कभी भी यूज नहीं करता हूँ. जैसे एग्जाम्पल देते हैं इसका, आपको अपने बच्चों को प्रैक्टिस करवानी है अल्फाबेट्स की, नंबर्स की. अगर आप कॉपी पे कराएंगे, यू कैन नॉट रब इट अगेन एंड अगेन, राइट? बट अगर आप उसको जो आते ना, पहले आप जब मैं छोटा था तब हम उस स्लेट्स पे काम करते थे, ब्लैक लगा आता था उसके ऊपर चौक से काम करते थे, दैट इज अ टेम्परेरी सॉल्यूशन, कि भाई जितनी मर्जी बार लिखो, जितनी मर्जी बार रब करो, कोई फर्क नहीं पड़ता, यहां पर प्रैक्टिस हो जाएगी, देन यू गो एंड राइट, स्टार्ट राइटिंग इन द नोटबुक. ठीक है, सो यहां पर एक इंपोर्ट सेट टेबल बनाते हैं, और वो टेबल क्या करता है, एक्सेल शीट से मेरा डेटा लेकर अपने सर्विस नाउ में ले आता है यहां पर. ठीक है, अब इसका और इसका भी कनेक्शन बनता है, मतलब कि इस इंपोर्ट सेट टेबल का और मेरा जो एक्सेल फाइल है, इसका भी तो कनेक्शन बनाना पड़ेगा ना, बाय ब्राउजिंग दैट. बट इफ आई से ओके, please share your CV with me, what you will do, you open the Gmail, you click on the attachment button, attachment tab, it will open a window, then you browse it, go to your respective folder, copy, select that particular CV, and then it will be come to the mail body. So mujhe in dono ka mapping karna padta hai, number one step. Okay, jab mere data excel se yahan par aa jata hai, then what I'll do, I do the create
ट्रांसफॉर्म मैप. ट्रांसफॉर्म मैप क्या होता है? एज द नेम इंडिकेट, इट इज अ मैपिंग प्लेस. मैपिंग बोले तो कि अगर मैंने आपको एक फॉर्म दिया, सपोज यू वांट टू ज्वाइन, अभी ये बैच बहुत छोटा है और आई डोंट वांट टू गो इन द सम फॉर्मेलिटीज, बट सपोज इफ दिस बैच ग्रो, आई ग्रो विद दिस बैच ग्रो, आई से ओके इफ यू वांट टू अटेंड माय क्लास प्लीज फिल दिस फॉर्म. उस फॉर्म में क्या होगा? आपका नेम होगा, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, आपका क्वालिफिकेशन क्या है, आपका एक्सपीरियंस क्या है, आपकी बैकग्राउंड इंडस्ट्रीज में किस किस इंडस्ट्रीज में आपने काम कर चुका है, ये सब आपका होगा. व्हाट दिस मीन? इट मीन्स अगर मेरे उस पर्टिकुलर फॉर्म के ऊपर लिखा है नेम, आई एम लुकिंग फॉर योर नेम ऑन दैट पर्टिकुलर प्लेस. फादर नेम, योर फादर नेम शुड बी मैप टू दैट पर्टिकुलर फील्ड. वो तो ना, हम जाके फॉर्म जब फिल करते हैं, हम क्या करते हैं, हम नेम के आगे अपना नाम लिखते हैं, फादर नेम के आगे अपने फादर का नाम लिखते हैं. सो आई एम डूइंग ए मैपिंग. मैपिंग क्या? मैं इन दोनों की मैपिंग करता हूँ, इंपोर्ट सेट टेबल और ट्रांसफॉर्म मैप की मैपिंग करता हूँ. मतलब इसके अंदर मैपिंग होती है टेबल्स की, ठीक है. अब बारी आती है जब मैं कहता हूँ इंपोर्ट सेट टेबल, दिस इज माई जहां से मेरा डेटा आ रहा है. नंबर वन, मतलब हमने क्या किया, एक्सेल से डेटा हमने यहां लेके आए इस टेबल में, और इसको नाम हमने क्या दिया, दिस इज माय सोर्स टेबल. क्योंकि सर्विस नाउ कैन नॉट रीड द एक्सेल डायरेक्टली. सर्विस नाउ सेज, बॉस आई वर्क इन द टेबल फॉर्मेट, मुझे टेबल में लाके तो आई कैन रीड एनीथिंग, आई कैन हेल्प इन दैट पार्ट. सो व्हाट आई डिड, आई ब्रिंग दैट एक्सेल इन टू द टेबल फॉर्मेट. और टेबल को मैंने नाम दिया, ये मेरा सोर्स टेबल है, ठीक है. व्हाट आई डू इन द ट्रांसफॉर्म मैप, आई डू द मैपिंग ऑफ द सोर्स डॉट फील्ड एंड टारगेट डॉट फील्ड. सोर्स में अगर मेरा कॉलम है फर्स्ट नेम, तो वो टारगेट टेबल में भी मेरा फर्स्ट नेम में ही जाना चाहिए. नाउ द क्वेश्चन कम, अतुल टारगेट टेबल कौन सी टेबल्स हो सकते हैं यहां पर? माय क्लोज क्वेश्चन टू यू, मुझे अगर अपने सिस्टम में, अपने इंस्टेंस में 50 यूजर को ऐड करना है, विच टेबल दे विल बी एडेड? तेजल, इन विच टेबल दे विल बी एडेड? और मुझे टेबल का पूरा नाम चाहिए. तेजल बताओ. सर, इन कस्टम टेबल्स. कस्टम टेबल कैसे हो गई? यूजर्स किस टेबल में है मेरे, अभी मेरे इंस्टेंस में अगर आपको कोई यूजर चेक करना, अगर आपको ये चेक करना कि तेजल का यूजर है वो किस टेबल में है, व्हाट इज द टेबल नेम? सो दैट इज कोर टेबल. नो, कोर टेबल तो उसका डेफिनेशन में जाता है. मुझे टेबल का नाम चाहिए. आपका नाम क्या है? तेजल. इसका मतलब आपका जो नाम है, आपका जो नाम है वो आपका एक एग्जिस्टेंस है. आप डॉटर ऑफ हो, सन ऑफ हो, वाइफ ऑफ हो, वो सेकंड बात है. आपका फैमिली बैकग्राउंड क्या है, आप महाराष्ट्र से हो, आप नॉर्थ से हो, आप साउथ से, वो मुझे नहीं चाहिए. मुझे उस टेबल का नाम चाहिए जहां पर सन, ये तेजल नाम का यूजर एग्जिस्ट कर रहा है या रिजाइड कर रहा है स्पेसिफिकली. शिल्पी. सर, डेटाबेस व्यू टेबल. नो, वही पे तो स्टोर होगा ना. नहीं होगा ना. डेटाबेस व्यू टेबल तो आपका सिस्टम का टेबल है जो पूरे को मेंटेन कर रहा है. चिल भी बताओ. अरे मुझे 50 यूजर एक टेबल में डालने हैं, तो मुझे उस टेबल का नाम बताओ. किस टेबल में यूजर्स बनाते हैं हम? अरे ऐसे मत करो भाई, सिंपल, यूजर टेबल में, सिस अंडरस्कोर यूजर टेबल में बनाते हैं हम. सी, यूजर एडमिन ओपन किया, ये देखो, ये रहा
यूजर टेबल यहीं पे हमने बनाया था ना, आपका संतोष का बनाया, शिल्पी का अकाउंट बनाया हमने, तेजल का बनाया, ईश्वरी का बनाया, दीपेश का बनाया, तो ये सारे के सारे यूजर्स कहाँ पर हैं मेरे? सिस अंडरस्कोर यूजर टेबल में है मेरे सारे के सारे, ठीक है। सो दिस इज माय टारगेट टेबल। नाउ अगर मुझे यूजर का डेटा डालना है तो मैं यूजर के टेबल को सिलेक्ट करूंगा, सिंपल सी बात है। अगर आपको कैलकुलेशन करनी है, विल यू यूज कैलकुलेटर या विल यू यूज द चॉपर, क्या यूज करोगे बताओ, क्या यूज करोगे? कैलकुलेटर। इसका मतलब दैट इज योर टारगेट टेबल, कि भाई इस टेबल में जाके मेरा ये डाटा सेव होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर टारगेट टेबल मेरी क्या हो सकती है, हो सकता है टारगेट टेबल वो टेबल्स हैं जो ऑलरेडी सिस्टम में बनी हुई है, यूजर टेबल, ग्रुप टेबल, या फिर मेरा कोई अपना टेबल है, मेरी एप्लीकेशन है, मैंने अपने एप्लीकेशन के एक टेबल बनाया, मुझे उसमें डालना है। तो यहाँ पर मैं हर फील्ड की मैपिंग करता हूँ, सोर्स के फील्ड से टारगेट की फील्ड की मैपिंग करता हूँ, ठीक। थोड़ा सा डाउटफुल रहेगा, जब हम इसका प्रैक्टिकल करेंगे ना, देन इट विल बी इजी फॉर अंडरस्टैंड। यहाँ पे मेरे दो स्टेप्स खत्म हो गए, अब तीसरा स्टेप क्या आता है? मान लीजिए, अच्छा, शिल्पी वांट टू सेव अ न्यू कॉन्टेक्ट, ठीक है। शिल्पी ने मेरे से पहले बात किया तो मुझे ट्रेनिंग करना है, आई सेड ओके। मैंने कहा शिल्पी मेरा नंबर है, आप सेव कर लो, जब भी आपका मन होना मुझे पिंग कर देना। शिल्पी ने मेरा नाम अतुल के नाम से सेव करके रख लिया। आफ्टर 1.5 ईयर शिल्पी को लगा नहीं है मैं कुछ सीखती हूँ, चलो अतुल से बात करती हूँ। शिल्पी ने क्या किया, अपने किसी फ्रेंड को पूछा, अरे अतुल का नंबर है क्या? हाँ है ना, ये रहा नंबर। व्हेन शिल्पी ट्राइड टू सेव दैट नंबर अगेन, शिल्पी गेट ए मैसेज। अच्छा, स्क्रीनशॉट लगा रहे हो, गुड। शिल्पी गॉट ए मैसेज, दिस कॉन्टेक्ट ऑलरेडी एग्जिस्ट इन योर कॉन्टेक्ट बुक, वट इज दिस? डेटाबेस के टाइम में बात करो तो जब भी हम कोई टेबल बनाते हैं उसमें एक इम्पॉर्टेंट की होती है, वो की कौन सी होती है? प्राइमरी की। प्राइमरी की, वेरी गुड। एंड व्हाट इज द फंक्शन ऑफ द प्राइमरी की? टू कीप द यूनिक रिकॉर्ड्स। परफेक्ट। मतलब कि अगर वो मैच कर, अगर वो ऑलरेडी एग्जिस्ट है प्राइमरी की, देन प्लीज ओनली अपडेट द रिकॉर्ड, डोंट इंसर्ट। लेकिन अगर प्राइमरी की नहीं है देन इंसर्ट द रिकॉर्ड, ठीक है। थर्ड टर्म जो आज हम दे रहे हैं, यहाँ पे इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, दैट इज कॉल्ड द कॉल सेक, COLLSEC, कॉल सेक। सर्विस नाउ के टर्म में कॉल सेक इज लाइक योर प्राइमरी की विच चेक योर यूनिकनेस। भाई अतुल नाम का यूजर अगर ऑलरेडी है, डोंट क्रिएट, ओनली अपडेट, ठीक है। सो यहां पर हम कॉल सेक डिफाइन करते हैं अपने अपने टेबल में। और कॉल सेक कहां पे डिफाइन करोगे, सोर्स में करोगे या टारगेट में करोगे? टारगेट में, राइट। क्यों? क्योंकि टारगेट में मेरे ऑलरेडी रिकॉर्ड है और मैं हर बार टारगेट टेबल को ही अपडेट कर रहा हूँ। मैं हमेशा अपने फोन कॉन्टेक्ट को ही अपडेट कर रहा हूँ, चाहे वो कॉन्टेक्ट मुझे अतुल ने भेजे हों, चाहे वो संतोष ने भेजे हों, चाहे दीपेश ने भेजे हों, चाहे नारायण ने भेजे, किसी ने भी भेजे हों, लेकिन एट लास्ट वो रिकॉर्ड्स मेरे फोन में ही अपडेट हो रहे हैं, ठीक है। तो वो चीज, जब इतना काम हो गया तो लास्ट का काम क्या रहता है मेरा? रन द ट्रांसफॉर्म मैप। भाई इसका मतलब क्या है, कॉपी पेस्ट को एग्जीक्यूट कर दो। क्लियर होगा यहां तक? कोई डाउट किसी को? इस पूरे 5-6 स्टेप्स को एक बार देखो। अतुल, वन क्वेश्चन। When you say source field and target field, so right. Consider a scenario, mm-hmm. के मेरे एक्सेल में 10 फील्ड्स है, so okay. Is it possible
Okay, all 10 could be from different tables, and when I create transform map, I can have each target as a different table and it is different. आप ये देखो दीपेश कि आपका सर्विस नाउ में कैसे फील्ड मैप है. बेशक आपके बैकग्राउंड में जो हमने कल डिस्कस किया था कि कॉलर जो है इंसिडेंट के फॉर्म पे है, लेकिन आ तो वो कॉलर के यूजर के टेबल से रहे वो, लेकिन एग्जिस्ट कहां पर कर रहा है, उसके एग्जिस्टेंस अभी कहां पर है, यूजर में इंसिडेंट. इंसिडेंट मतलब उसको कहां दिख, आपको दिख कहां पे रहा है, वो आपको इंसिडेंट के फॉर्म पे दिख रहा है. इसका मतलब वो अभी इंसिडेंट का ही मेंबर है. तो आपको वही मैप करना पड़ेगा. बैकग्राउंड में कहीं भी स्टोर हो, आई डोंट केयर. अब जैसे अगर आप यूजर टेबल देखो, सॉरी हाँ बोलो बोलो दीपेश. हाँ सो एट ए टाइम मतलब एक तर वी कैन यूज ट्रांसफॉर्म मैप फॉर अ सेम काइंड ऑफ टेबल ओनली, राइट, सिंगल टेबल. ओके यस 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 भाई, आप एक साथ 500 गाने मल्टीपल फोन में नहीं डाल सकते, एक एक करके ही डाल सकते क्योंकि आपके पास यूएसबी पोर्ट ही एक है अभी. राइट राइट, तो वो चीजें हैं. अगर आपके पास यूएसबी पोर्ट मल्टीपल मिल जाएंगे, मल्टीपल डाल दो, कोई दिक्कत नहीं है. लेकिन आपको उसके लिए कनेक्शन तो अलग अलग बिल्ड करना पड़ेगा ना. यस यस राइट, ठीक है वो चीज. बताइए फटाफट बताइए, यहाँ तक कोई डाउट? नो सर. नो सर. ईश्वरी, तेजल, शिल्पी? ओके. अब मेरा क्वेश्चन, सपोज आई डन विद माय ट्रांसफॉर्म मैप, व्हाट विल बी द नेक्स्ट स्टेप? इसको थोड़ा सा मैं एग्जांपल चेंज करता हूं. हमने सोसाइटी में एक प्रोग्राम किया, बहुत अच्छा प्रोग्राम गया, कलेक्शन भी, कंट्रीब्यूशन भी अच्छा हुआ लोगों का, खाना वाना भी बहुत बढ़िया था, इवेंट भी बहुत अच्छा गया. और ये प्रोग्राम कुछ लोगों ने मिलके किया, 5-7 लोगों ने मिलके किया, ठीक है. देन व्हाट विल बी द नेक्स्ट स्टेप? प्रोग्राम खत्म हो गया, लोग घर चले गए, व्हाट विल बी द नेक्स्ट स्टेप? वो 7 लोग क्या करेंगे? अब वो साफ सफाई करेंगे. ओके ठीक है, सेकंड पॉइंट. नहीं बिल्कुल सही पॉइंट है, सेकंड पॉइंट. बोलो, एक और एडिशन करता हूं मैं एक और एग्जांपल के साथ. सपोज आप 5-6 लोगों ने मिलके एक मैरिज इवेंट का कंपनी खोला, ठीक है. शिल्पी खुश, चलो बढ़िया, अच्छा काम दे दिया, ठीक है. यू गॉट द फर्स्ट प्रोजेक्ट, आपने वो डिलीवर किया, अच्छा, ठीक है. बट इट इज योर फर्स्ट प्रोजेक्ट. जब वो फंक्शन हो गया, आपके पास पेमेंट्स आ गई, देन व्हाट यू ऑल 5 विल डू? यू विल एनालाइज व्हाट वेंट रॉन्ग, व्हाट वेंट राइट, क्या नहीं हुआ अच्छा जो हमें प्लान किया था, राइट. हम करते हैं ना ये काम तो. भाई अब मुझे एक बात बताओ, आपने 500 सॉन्ग्स अपने लैपटॉप से मोबाइल में भेजे, विल यू नॉट वेरीफाई कि 500 के 500 आए कि नहीं आए? सिंपल सी बात है. अब मान लीजिए अभी सब ऑनलाइन क्लासेस में चल रहे हैं, स्कूल से मेल आता है कि भाई आपको ये वर्कशीट प्रिंट आउट लेनी है. आई डाउनलोड द प्रिंट आउट इन माई पेन ड्राइव एंड गो टू द प्रिंट आउट प्रिंटर शॉप. आई वेरीफाई कि भाई मेरे यहाँ पे 6 फाइल थी, 6 की 6 प्रिंट हुए कि नहीं थी. सो व्हाट आई एम डूइंग, आई एम चेकिंग द ट्रांसफॉर्म कि अगर मेरे सोर्स टेबल में 500 रिकॉर्ड थे तो कितने रिकॉर्ड अपडेट हुए, कितने रिकॉर्ड इंसर्ट हुए, कितने रिकॉर्ड्स में एरर आई और कितने रिकॉर्ड्स को इग्नोर किए सिस्टम ने. तभी तो बोलोगे ना हाँ भाई ये कॉपी पेस्ट पूरा हो गया मेरा. अब लेट्स गो बैक टू अवर बेसिक एग्जांपल.
मुझे अपना घर शिफ्ट करना है, आपने सोर्स फाइल्स मतलब अपने सोर्स घर से जहाँ से आप जा रहे हैं वहाँ से आपने सारा पैकिंग किया, आपने इसको सारा सामान दिया ट्रांसपोर्ट वाले को, ही रीच टू द न्यू प्लेस, सबसे पहले आप क्या करते हैं, चेक करते हैं सारा सामान आया कि नहीं आया मेरा, यू डू द काउंट, लगेज काउंटिंग, बॉक्स काउंटिंग करते हैं आप सारी की सारी, भैया ये तो टूट गया, भैया ये तो ये हो गया, इस पे स्क्रैचेस आ गए, भैया इसको हैंडल केयर विद हैंडल करना, इट मींस यू आर डूइंग द हिस्ट्री पार्ट नाउ कि कितने रिकॉर्ड्स मेरे सही अपडेट हुए, कितने गलत हुए, कितने इग्नोर हुए, बिकॉज दिस इज अ सिस्टम वर्क, और हम ह्यूमन बींग को पता होना चाहिए कि भाई कितने रिकॉर्ड्स गए कितने नहीं गए मेरे, ठीक है। आई नो जो लास्ट वाला टॉपिक है बहुत कंफ्यूजिंग है, लेट डू द प्रैक्टिकल, उससे आपको बताता हूँ कि काम कैसे चलता है, ठीक है। लेट्स गो टू द सर्विस नाउ, ठीक। अब क्या करते हैं, हम अपना एक बार यूजर का फॉर्म ओपन करके देखते हैं, अच्छा इसमें कंपनी इज मैंडेटरी, ओके, और कोई फील्ड मैंडेटरी नहीं है, सिर्फ कंपनी मैंडेटरी है इसमें, ठीक है। और क्या चीज चाहिए, पासवर्ड छोड़ दो, डिपार्टमेंट नहीं डालेंगे, यूजर आईडी चाहिए, फर्स्ट नेम लास्ट नेम कंपनी, ठीक है। चलो सर्विस नाउ, व्हाट सर्विस नाउ सेज, सर्विस नाउ से व्हेन यू वांट टू डू द इंपोर्ट सेट ऑलवेज डाउनलोड द नेम ऑफ द फील्ड फ्रॉम द सर्विस नाउ। बड़ा कंफ्यूजिंग है, एग्जांपल लेट मी ऐड वन मोर फील्ड हियर, ठीक है, एंड लेट पुट इट दिस, मैं यहां जाता हूं और मैं नया एक्सेल शीट ओपन करता हूं, ठीक है। बता मैं क्यों ये रिकमेंडेशन है, बिकॉज आपको यहां पर मैपिंग करनी है, ये मैपिंग को ये मैपिंग करनी है, ठीक। मैं यहां गया, मैंने कहा कि मुझे चाहिए यूजर नेम, ठीक है, फर्स्ट नेम, मुझे चाहिए लास्ट नेम, मुझे चाहिए टैग। नाउ सी दिस नेम्स, अब बताओ क्या आपको लगता है कि जो सर्विस नाउ की टेबल्स बनी है वो भी इसी फॉर्मेट में होंगी, यूजर नेम विदाउट एनी स्पेस, फर्स्ट नेम विद स्पेस, लास्ट नेम विदाउट स्पेस। सो व्हाट सर्विस नाउ सेज कि बस अगर आप खुद लिखोगे उसमें ह्यूमन एरर के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, स्पेलिंग मिस्टेक भी हो सकती है, मेरे यहाँ पे स्पेसिंग है, आपके यहाँ पे स्पेसिंग नहीं है, तो मेरा सिस्टम रीड ही नहीं कर पाएगा उसको, ठीक है। सो व्हाट यू शुड डू एज ए प्रेफरेंस, एज ए रिकमेंडेशन बाय सर्विस नाउ, व्हेनेवर यू वांट टू अपलोड एनी डेटा इन एनी ऑफ द टेबल, व्हेन यू वांट, आई एम अगेन रिपीटिंग, व्हेन यू वांट टू अपलोड एनी डेटा इन एनी ऑफ द टेबल, प्रेफरली डाउनलोड द टेबल स्ट्रक्चर फ्रॉम द सर्विस नाउ। और इसका शॉर्टकट कैसे है, मान लीजिए मैंने क्या किया, एल्बर्ट पे क्लिक किया और शो मैचिंग कर लिया, क्योंकि मुझे सिर्फ ये फील्ड के नाम चाहिए, देखो ये चाहिए बस मुझे ये तो मैं खुद डालूंगा अपने हिसाब से, मुझे सिर्फ ये चाहिए, राइट क्लिक, एक्सपोर्ट एक्सेल, ये मैं क्या कर रहा हूं, ये मैं अपना जो एक्सेल शीट है उसको रेडी कर रहा हूं, पहले मैं अभी मैं इंपोर्ट सेट पे तो गया ही नहीं, अभी सिर्फ मैं अपना एक्सेल शीट रेडी कर रहा हूं जिसमें मुझे डेटा डाल के देना है, हो गए डाउनलोड ये, लेट मी शो इन फोल्डर, ठीक है, और इसको रीनेम कर देता हूं मैं बैच, ठीक, एंड लेट इट मी ओपन दिस,
enable editing. Let come here. इसको क्लोज करते हैं, ठीक है, ओके. अब देखो, नेम, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, जेंडर, यूजर आईडी, प्रीफिक्स, ईमेल आईडी, वीआईपी, एक्टिव, टाइटल एंड कंपनी. कंपनी इज अ मैंडेटरी फील्ड, तो मतलब कि इसकी तो वैल्यू जाएगी जाएगी, अदरवाइज रिकॉर्ड इंसर्ट नहीं होगा मेरा, ठीक है. इस ऑप्शन को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं डेटा पॉलिसी, ठीक है. यहाँ पे दो दो और कंसेप्ट हम इंट्रोड्यूस करेंगे, अभी नहीं करता, सिर्फ आपको बता रहा हूं. एक होती है डेटा पॉलिसी और एक होती है मेरी आई फॉरगेट द नेम. ये दो पॉलिसीज के नाम से क्वेश्चन आते हैं इंटरव्यू में कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है, ठीक है. अब क्या है, नेम ये हो गया. अब मैंने क्या किया, मुझे नए रिकॉर्ड इंसर्ट करने हैं. चलो भगवान के नाम से शुरुआत करते हैं, नारायण, नारायण देवधर मेल. यूजर आईडी क्या है, नारायण डॉट डी. प्रीफिक्स नहीं लगाते, हमें नहीं चाहिए प्रीफिक्स. ईमेल आईडी क्या है, एन डॉट डी एट द रेट स्नो डॉट कॉम. वीआईपी ट्रू, एक्टिव ट्रू, और बाकी रहते हैं, और यहां पे करते हैं, ठीक है. मुझे ये रिकॉर्ड अपने सिस्टम में इंसर्ट करना है. समझ में आ रहा है ना हम क्या कर रहे हैं? यस यस सर. शिल्पी, तेजल, ईश्वरी, यस सर, क्लियर हो रहा है? मान लो हम ऐसे करते हैं, रुको, टीजी, चार पांच हम ले लेते हैं. जेंडर में कहीं ये मत लिख देना, क्योंकि जेंडर मेरा क्या है, अगर यहां पे जाके देखो, लेट मी ओपन दिस, यहां पे फील्ड, ओके, यहां पे फील्ड नहीं है, लेकिन जेंडर मेरा क्या है, मेरा ड्रॉप डाउन वैल्यू होगा, फ्री टेक्स्ट नहीं होगा मेरा, और टाइटल कुछ भी लिख सकते हो आप यहाँ पर, क्योंकि उसने बोला है फ्री टेक्स्ट, आप कुछ भी लिखो. अब जैसे टाइटल में यहाँ पे लिख सकता हूँ कुछ भी, ये रहा, ये भी लिख दूंगा, नहीं तो मैं लिख दूंगा यहाँ पे के एम सी एम डी एम ए बी पी. टाइटल इज अ फ्री टेक्स्ट. ये चीजें एज ए डेवलपर सेकेंडरी हैं, बट एज ए आर्किटेक्ट प्राइमरी है. अगर आप कोई भी डेटा किसी भी फाइल से उठा के सर्विस नाउ में डाल रहे हो, यू शुड बी अवेयर कि वहां पर वो फील्ड क्या है. जैसे देखो यहां पर ये कंपनी क्या है, मेरा रेफरेंस फील्ड है, सर्विस नाउ ऐसे लिखा गया. अगर मैंने अपने यहां पर सर्विस नाउ के बीच में स्पेस दे दिया, दिस रिकॉर्ड विल नॉट इंसर्ट. क्यों? क्योंकि उसको वो मैचिंग ही नहीं मिलेगा. आप अतुल लिखते हुए डबल टी लिख दो तो वो आपके सिस्टम में मैच नहीं करेगा, मतलब आपको डुप्लीकेशन की एरर नहीं आएगी. बट यहां पर एरर आएगी, क्यों? क्योंकि वो कह रहा है भाई ये रिकॉर्ड तो ऑलरेडी सर्विस नाउ में है, मेरे इंस्टेंस में सर्विस नाउ की कंपनी है, तो इट शुड बी द सेम कंपनी. सो बीइंग आर्किटेक्ट, यू शुड ऑलवेज नो कि कौन सा फील्ड किस टाइप का है मेरा. Let me bring the prefix as well. देखे ना हमारे कौन कौन से फील्ड जा रहे हैं, प्रीफिक्स बना, देखे प्रीफिक्स किस तरह का फील्ड है, हमें पता तो होना चाहिए अगर हमें वैल्यू इंसर्ट करनी है उसमें. इतने में लोड हो जाइए, ठीक है. मेल, फीमेल, मेल, फीमेल, मेल, ठीक. हमें क्या चाहिए, प्रीफिक्स. कल में देखा था ना ये सारा कुछ,
Yes. Kanga prefix. Here. She can let me bring on the form level. थोड़ा सा ऊपर लेके आते हैं इसको एंड सेव. हमें पता चलेगा वैल्यू क्या था, वो इंसर्ट करेंगे उसके अंदर. ठीक है, प्रीफिक्स देखते हैं और p.p.p. कुछ भी लिखते जा रहा कोई फर्क नहीं, मुझे सिर्फ रिकॉर्ड इंसर्ट करने हैं. अब देखो हमने क्या किया, हमने ये ठीक है. अच्छा चल जाएगा. हाँ ठीक, वीआई पे ट्रू. अभी ध्यान देना, हम अभी सिर्फ अपना डेटा रेडी कर रहे हैं. एंड बीइंग ए फंक्शनल कंसल्टेंट, इट इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू मेक श्योर कि जो भी डेटा आपको कस्टमर दे रहा है आपको यहाँ पर वैलिडेट करना है सारा का सारा कुछ. मान लो मैंने ट्रू की जगह टी लिख दिया, यू कैन गो एंड आस्क द, यू कैन गो एंड टेल टू द कस्टमर, बॉस वैल्यू सही नहीं है ये, सर्विस नाउ में आइदर ट्रू चलता है आइदर फॉल्स चलता है. मान लो मैंने यस लिख के छोड़ दिया, नहीं आप मुझे ट्रू करके दो या फॉल्स करके दो इसको. ठीक है, ये आ गया प्रीफिक्स. प्रीफिक्स में ड्रॉप डाउन है डॉक्टर, मिस्टर, मिसेज एंड मिस. चलो हम लिखते हैं यहाँ पर डॉक्टर. अब देखो डॉक्टर ऐसे लिखोगे नहीं जाएगा. डॉक्टर कैसे लिखा हुआ है ये, ठीक, डॉक्टर, मिस्टर, मिस, और इन्हें को दोबारा से कॉपी कर लेते हैं. ठीक है, कंपनी को है अच्छी सी कंपनी में, देखें और कौन सी कंपनियां देख लेते हैं यहाँ पे. ऐसा ले लेते हैं, चलो एक्सेंचर भी ले सकते हैं, अच्छी है, रिकॉर्ड में पड़ा हुआ है हमारे पास. ठीक है, एक्सेंचर की गलत तो नहीं है, नहीं तो रिकॉर्ड इंसर्ट नहीं करेगा फिर वो. ये मैंने क्या किया, ये मैंने अपना डेटा जो मुझे सर्विस नाउ में मूव करना है उसको मैंने एक एक्सेल शीट में डाल लिया और अभी मैंने कुछ भी नहीं किया. मतलब कि अब मैं बात करता हूं थोड़ा सा कंसल्टेंट के पर्सपेक्टिव से, फंक्शनल कंसल्टेंट के पर्सपेक्टिव से. इट इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू मेक श्योर दिस डेटा शुड बी करेक्ट इन द फॉर्मेट प्लस एज पर द सर्विस नाउ स्टैंडर्ड फील्ड्स, स्पेसिफिकली जहां पर आपका ड्रॉप डाउन यूज हो रहा है वहां पर. जैसे ये है, ये है, ये है, ये है. ठीक है, अगर यहां पे कुछ गड़बड़ हुई तो सबसे पहले रिस्पॉन्सिबिलिटी और अकाउंटेबिलिटी कंसल्टेंट की ही मानी जाती है, एज ए मतलब जो बिजनेस एनालिस्ट है उनकी गलती मानी जाती है. बिकॉज दे नीड टू बी वेरीफाई द डेटा, दे नीड टू बी वैलिडेट द डेटा कि जो मेरे पास आ रहा है वो मेरे सिस्टम में फिट हो रहा है कि नहीं हो रहा है. मान लो यहाँ पर कंपनी ने बोला नहीं एक्सेंचर एक्स हो गई, एक्सेंचर वाई हो गई, तो दिस रिकॉर्ड शुड बी एग्जिस्ट इन टू माई सिस्टम. ठीक है जी, लेट मी सेव दिस. नाउ आई गो बैक टू माई सर्विस नाउ. मेरा इंटेंशन क्या है, मेरा इंटेंशन ये है कि मेरे यूजर टेबल में ये पांच रिकॉर्ड इंसर्ट होने चाहिए. दिस इज माय रिक्वायर्ड आउटपुट. ठीक, तेजल बोलेगे सर यहां जाके क्लिक कर लो ना बन जाएंगे पांच रिकॉर्ड. ये तो पांच है, अगर कल ये 5000 हो गए फिर, या 500 हो गए फिर, 500000 हो गए फिर, आई कैनॉट डू दिस पार्ट वन बाय वन बाय वन बाय वन. इसका एक और सॉल्यूशन भी है, विल नॉट पिकअप इट नाउ. नाउ व्हाट यू हैव टू डू, Go here and search for the import set. ये देखो ये आ गया
इम्पोर्ट सेट. अब जैसे आपने इम्पोर्ट सेट किया, आपके पास कई चीजें आ गई. लोड द डेटा, क्रिएट द ट्रांसफॉर्म मैप, रन द ट्रांसफॉर्म मैप. मीन्स ये जो तीन स्टेप हमने किए, इस डेटा को उठा के यहाँ डालो, ये पूरा काम करो और बाद में रन. ठीक. सो फर्स्ट लेट्स डू द लोड द डेटा. इसको एक बार चेक करते हैं, मॉड्यूल को चेक करते हैं कि क्या लिखा हुआ है, इसका डेफिनेशन क्या है, रोल क्या है. ठीक है, कुछ नहीं है, सिंपल. उसने बोला कि ये है, देखो इसको रन करने के लिए कौन सा रोल चाहिए, इंपोर्ट सेट लोडर. या तो एडमिन हो या फिर इंपोर्ट सेट लोडर का रोल होना चाहिए. इसका लिंक टाइप देखो, क्रिएट इंपोर्ट सेट डॉट डू, उस टेबल पे ले जाओ. गाइज ये चीजें आपको देखनी है, आप समझनी है, जो हमने डिस्कस किया. लिंक टाइप क्या होते हैं हमारे, देखो यहां पर दिया हुआ है उसने. ठीक है, तो वो चलो आ जाओ यहां आते हैं, लोड द डेटा पे आते हैं. नॉर्मल मैंने क्लिक किया, ठीक, और यहां वो पूछ रहे हैं. देखो ये आ गया, कौन से टेबल पे ले गया मुझे, क्रिएट इंपोर्ट सेट डॉट डू. क्या कर रहा हूं मैं यहां पर, आई एम बिल्डिंग द रिलेशनशिप ऑफ माई एक्सेल शीट विद द सर्विस नाउ टेबल, दैट इज कॉल्ड द इंपोर्ट सेट टेबल. अब क्वेश्चन आता है, देखो यहां पे दो ऑप्शन है, इंपोर्ट सेट टेबल क्रिएट और एग्जिस्टिंग. अगर आपने एक बार अपने फोन के ब्लूटूथ से स्पीकर के ब्लूटूथ का कनेक्शन बना दिया, तो आपको क्या वो काम दोबारा करना पड़ेगा हर बार, कि हर बार पेयरिंग करनी पड़ेगी? यस या नो? नहीं करना पड़ेगा, राइट? क्यों? क्योंकि वो ऑलरेडी बिल्डअप कनेक्शन हो चुका है. तो यहां पर हम वही करते हैं. इसको ना कल और डिटेल में देखेंगे कि प्रैक्टिकल लाइफ में इसको इसको कैसे यूज करते हैं. तो मैं क्या कर रहा हूं, मैं अपना एक नया इंपोर्ट सेट का टेबल बनाता हूं, क्रिएट टेबल. यहां पर नाम देते हैं हम अपने टेबल का, ये देखो सब पुराने मेरे पिछले बैच के बने हैं, स्नो बैच टू यूजर. ऑलवेज प्रेफर कि आप वो नाम लिखो जो जिस टेबल में आपको डेटा लेके जाना, टारगेट टेबल लेके जानी है आपने. और बाय डिफॉल्ट वो क्या बना रहा है, यू अंडरस्कोर. इसका मतलब क्या है, ये इट इज कस्टम डिफाइंड टेबल, मेरा टेबल है, यूजर डिफाइंड टेबल है ये मेरा, सिस्टम का टेबल नहीं है मेरा. ठीक है जी, हो गया, मैं नया टेबल बना रहा हूं, दैट्स फाइन, ओके. अब वो कहता है कि जब ये टेबल आपने बनाया, इस टेबल में डेटा कहां से लेके आना है. मैंने कहा फाइल से लेके आना है. डेटा सोर्स क्या होता है, कीप इट होल्ड, डोंट वरी, हम फाइल से लेके जाते हैं. मैंने कहा फाइल से लेके जाना. अच्छा अब बताओ फाइल कहां पड़ी है, फाइल मेरा क्या नाम था, ये वाली फाइल की बात कर रहे हैं, ये वाली. गो टू द, हां बिफोर यू इंपोर्ट, वो जो फाइल है उसमें एक रिकॉर्ड को थोड़ा गलत फॉर्मेटिंग कर दीजिए, मतलब वी विल सी एरर कैसे दिखाता है. ओके, कोई भी एक रिकॉर्ड को, लास्ट वाला वगैरह. नहीं नारायण तो यार अभी है, नारायण गुस्सा मान जाएगा. हाँ, मैं बोल रहा हूँ, मैं लास्ट वाला कर दीजिए, SRPS. हाँ ठीक, लेट्स सी. ठीक है चलो आ जाओ. ठीक है, वो पूछ रहा है फाइल, आपकी फाइल कहाँ पड़ी है, चूज फाइल, गो टू डाउनलोड्स, क्योंकि यहाँ रखी थी, ये रही मेरी फाइल, क्लिक ओपन. अब देखो वो क्या कर रहा है, शीट नंबर एंड हेडर रो. मींस दे आर सो स्मार्ट. वो कह रहे हैं कि ये बताओ कि आपको कौन सी शीट में से डेटा पिकअप करना है. शीट 1, 2, 3, 4, 5 होता है जैसे मल्टीपल एक्सेल शीट्स होती हैं. तो मैंने कहा शीट नंबर 1 से, मतलब इसी शीट को डेटा पिकअप करना है. हेडर रो, जो पहली रो है वो मेरी हेडर की तरह काउंट करो, उसको रिकॉर्ड की तरह काउंट मत करो. कि इसके अंदर जो है, मतलब ये हेडर्स है ना मेरे सारे के सारे, इसको एज ए हेडर काउंट करो.
क्लियर हुआ यहाँ तक, कोई डाउट है? संतोष, शिल्पी, तेजल, डेवलपर्स को ये काम रोज करना पड़ता है, लेकिन फंक्शनल कंसल्टेंट को सिर्फ पता होना चाहिए कि काम होता कैसे है. ठीक है, नाउ आई क्लिक ऑन द सबमिट. मैंने क्या किया, एक्सेल शीट का डेटा था जो मेरा, उसको मैंने सर्विस नाउ की टेबल से मैप कर दिया. एंड वो टेबल क्या थी मेरी, यू अंडरस्कोर स्नो अंडरस्कोर बैच टू अंडरस्कोर यूजर. खत्म हो गया काम मेरा यहाँ पे. ठीक है, अब मैं यहाँ पे जा सकता हूँ, क्रिएट ट्रांसफॉर्म. आपके पास दो तरीके हैं, या तो आप यहाँ से, क्योंकि अभी तक आपने ये मैपिंग नहीं की कि भाई ये वाला फील्ड यूजर टेबल के किस फील्ड से जाके मैप करेगा. ठीक है, वो काम हमने नहीं किया ना अभी तक. हमने तो क्या किया, भाई ये डेटा उठा के इस पर्टिकुलर टेबल में डालो, और देखो कितना स्मार्ट है वो, उसने प्रोसेस किया 5, कुछ काम नहीं किया. उसने बोला कि हाँ आपका डेटा उठ के आ गया, नो वैलिडेशन डन. अभी तक कोई वैलिडेशन डन नहीं किया, आपका टेम्प्रेरी फाइल में डेटा आ गया है. सो नाउ यू कैन गो टू द आइदर दिस प्लेस और आइदर दिस प्लेस. और ये वन टाइम एक्टिविटी है. अगर कल फिर मुझे यूजर का डाटा अपलोड करना है सिस्टम में, डाटा लेके आना है, तो मुझे बार बार ट्रांसफॉर्म मैप नहीं बनाना पड़ेगा, मतलब कि मुझे वो मैपिंग बार बार नहीं करनी पड़ेगी. लेट क्लिक ऑन द क्रिएट ट्रांसफॉर्म मैप. वो क्या कह रहा है, अब हम इस वाले स्टेप पे आ गए यहाँ पर, जहां पर हम ये सब बताएंगे कि एक्सेल शीट का जो ए कॉलम है, A1 है, उसको यूजर के किस कॉलम से मैप करना है, किस फील्ड से मैप करना है. ठीक है, क्योंकि ये ट्रांसफॉर्म मैप मैं खुद बना रहा हूं, तो मैं इसका नाम दूंगा यूजर डेटा. मेरी सोर्स टेबल क्या है कि मुझे कहां से डेटा उठाना है, टेम्परेरी टेबल कौन सा, मतलब यहां सोर्स टेबल का मतलब मेरा इंपोर्ट सेट टेबल, बी ऑन स्पेसिफिक टर्म्स हियर, ये मेरी इंपोर्ट सेट टेबल है, क्योंकि यहीं पे मैंने डाटा अभी अपलोड किया अपना टेम्परेरीली. यही किया था ना हमने अभी, जो हमने नया टेबल बनाया था. एक्टिव ट्री मतलब कि ये ट्रांसफॉर्म मैप अभी मैं यूज करूंगा. रन बिजनेस रूल्स, इसका मतलब क्या है स्पेसिफिकली, ये टर्म हम आगे डिस्कस करेंगे. बिजनेस रूल्स बेसिकली कहते हैं कि आपका जब डेटा इंसर्ट हो रहा है, अपडेट हो रहा है, रिट्रीव हो रहा है या डिलीट हो रहा है, तो पहले आपको कुछ ऑपरेशंस परफॉर्म करने हैं, सीधा डेटाबेस में जाके काम करना है. जैसे मैंने एक फॉर्म भरा, उस पर लिखा हुआ था डेट ऑफ बर्थ, मैंने डेट ऑफ बर्थ डाला, सबमिट पे क्लिक किया, लेकिन जब मैंने वो प्रिंट आउट निकाला तो वहां डेट ऑफ बर्थ नहीं आया, वहां मेरी एज लिख कर आई. तो ये मेरा ऑपरेशन होता है जो बिजनेस रूल रन करते हैं. एज ऑफ नाउ लेट्स कीप इट एज अ ट्रू. एनफोर्स मैंडेटरी फील्ड्स, मेरे यूजर फॉर्म पे क्या मैंडेटरी था, मेरी कंपनी मैंडेटरी. मैंने कहा यस करो एनफोर्स. ओनली मैप फील्ड्स मतलब कि क्या कह रहा है कि भाई अगर मान लो मुझे सिर्फ मान लो मुझे सिर्फ 11 कॉलम ही लेके जाने अपने सर्विस नाउ टेबल के अंदर, तो मैं इन्हीं 11 कॉलम में चेक करूंगा कि कोई मैंडेटरी है कि नहीं. और मुझे पता है कि इन 11 कॉलम में एक मैंडेटरी है, दैट इज कॉल्ड द कंपनी. अगेन फ्रॉम द फंक्शनल कंसल्टिंग परस्पेक्टिव, फ्रॉम द बिजनेस एनालिस्ट परस्पेक्टिव, जब आप यूजर से डेटा मांगते हैं कि मुझे अपना फाउंडेशन डेटा दो, सो इट इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आपको ये फॉर्मेट रेडी करना है और आपको वो फील्ड्स हाईलाइट करने हैं जो मैंडेटरी हैं उस रिकॉर्ड को इंसर्ट करने के लिए. मिनिमम मैंडेटरी फील्ड्स जो हैं, मुझे पता है कि जब तक मैं सर्विस नहीं डालूंगा, सॉरी कंपनी नहीं डालूंगा, तो मेरा रिकॉर्ड इंसर्ट नहीं होगा वो. या तो मैं भेजू ही ना इसको नहीं भेजता और इसको यहाँ पे नो कर देता हूँ, तो आप कुछ भी डालो इंसर्ट हो जाएगा. लेकिन अगर मैं इसको भेज रहा हूं, क्योंकि मुझे पता है मैंडेटरी है, तो वो पूछता है बताओ कि जो आपका टारगेट टेबल है उसके सारे के सारे फील्ड को मैं चेक करूं
या जो आप मैप करोगे वन बाय वन उसको चेक करो। मैंने कहा भाई तू एक काम कर, तू ऑल फील्ड को चेक कर ले, कॉपी एम्प्टी फील्ड्स। मान लीजिए मैंने इसका प्रीफिक्स नहीं भेजा तो उसको खाली ही कॉपी करके वहां ले जाएगा वो। मैंने इसका वीआईपी नहीं भेजा, वो उसको खाली ले जाएगा वहां पे। इट मींस नाउ द यूजर एक्शन रिक्वायर्ड टू अपडेट दिस फील्ड मैन्युअली, क्रिएट न्यू रिकॉर्ड ऑन द एम्प्टी कॉलसेक फील्ड। बहुत ही इंटरेस्टिंग, इसको इसका हाइलाइट्स पढ़ते हैं। क्रिएट अ न्यू रिकॉर्ड व्हेन ऑल कॉल्स, सॉरी कॉलसेक का स्पेलिंग मैंने गलत लिखा उसमें, व्हेन ऑल कॉलसेक फील्ड्स आर एम्प्टी, इंस्टेड ऑफ इग्नोरिंग और ओवरराइटिंग एनी रिकॉर्ड, इफ कॉलसेक फील्ड इज एम्प्टी देन इंसर्ट अ क्रिएट अ न्यू रिकॉर्ड। इसका मतलब क्या है, अगर मैं बोल रहा हूं कि मेरा कंपनी जो है वो कॉलसेक है और मैं यहां कंपनी की वैल्यू डालना भूल गया तो मैं क्या करूं, तो भी मैं अपना रिकॉर्ड इंसर्ट कर देता हूं। तो वो ऑप्शन पूछ रहा है आपसे। अभी शायद थोड़ा सा टफ लगेगा कि आपको अतुल नहीं क्लियर हो रहा, बट प्रैक्टिकली जब हम करते हैं ना तब क्लियर होगा। इसको अभी फिलहाल दोनों को छोड़ते हैं हम, ठीक है, और ये एक्सरसाइज आपके लिए रहेगी, ठीक है। नाउ कम टू दिस पार्ट, टारगेट टेबल। भाई ये वाला जो डेटा आपका आ रहा है, ये जो पांच रिकॉर्ड्स आपके आ रहे हैं, ये आपको सर्विस नाउ की किस टेबल में इंसर्ट करने हैं, क्लिक हियर। और मैं क्या बोलूंगा इसको, मैं बोलूंगा मुझे इस यूजर टेबल में इंसर्ट करने हैं, क्योंकि यूजर के रिकॉर्ड है ना मेरे, ये मैं ग्रुप पे तो इंसर्ट नहीं कर सकता इसको। फॉर यूजर वो टाइप हो गया, आएगा आराम से, क्योंकि ये सारी टेबल्स को लेके आएगा, मेरी कस्टम टेबल, स्कोप टेबल जो रहती है, मेरी कोर टेबल रहती है, सबको लेके आता है वो यहाँ पे। तो है मेरा सीस यूजर्स यूजर, ये रहा सीस अंडरस्कोर यूजर। ऑर्डर नंबर, ऑर्डर क्या है, ये एग्जीक्यूशन का ऑर्डर है। मान लीजिए आपने पांच ट्रांसफॉर्म मैप बनाए हैं यूजर टेबल के ऊपर, तो किस ऑर्डर में वो रन होने चाहिए, पहला है, फिर दूसरा है, फिर तीसरा है, फिर चौथा, फिर पांचवा। रन स्क्रिप्ट, अगर आपको कुछ कोड वोट करना है तो आप कर सकते हो, हमारे लिए नहीं है तो हम नहीं करेंगे, ठीक है। नाउ लेट मी सेव दिस, इट्स टू मच कॉम्प्लिकेटेड, राइट। शिल्पी से फीडबैक शुरू करते हैं। शिल्पी बहुत कॉम्प्लिकेटेड है ये तो। कॉम्प्लिकेटेड नहीं है बट टू मच ऑफ थिंग्स टुगेदर। यस, क्योंकि ये पूरा सेट ऑफ प्रोसेस है मेरा एक। ठीक है, इंटरव्यू में आपसे पूछा जा सकता है कि इंपोर्ट सेट क्या होते हैं, ट्रांसफॉर्म मैप क्या होते हैं, कॉलसेक क्या होता है, कॉलसेक कैसे काम करता है। ये तीन चार पॉइंट हैं जो इंटरव्यू में आराम से पूछ सकते हैं वो आपसे, और वो पूछेंगे भी, ठीक है। अगर एक इंटरव्यूअर जो अच्छा सर्विस का नॉलेज रखता है और जो एडमिन लेवल पे हायर कर रहा है या फंक्शनल लेवल पे भी हायर कर रहा है, तो आपसे वो क्वेश्चन पूछ सकता है ये, ठीक है। चलो भाई, अब क्या हुआ, ये मेरा मैपिंग तो हो गया। क्या मैपिंग हुआ कि सोर्स से उठा के टारगेट में लेके आओ, मतलब कि मैंने क्या किया, टेबल टू टेबल का मैपिंग कर दिया। अब क्या रह गया, मेरा फील्ड लेवल मैपिंग रह गया, राइट। और फील्ड लेवल मैपिंग कैसे होगा, यहाँ चलते हैं, ये रहा फील्ड मैप, सोर्स, टारगेट, कॉलसेक। अभी मैं कॉलसेक को कुछ नहीं करूंगा, यस नो कुछ नहीं करूंगा, मैं इसको नो ही रखते हैं अभी, ठीक है। न्यू कह रहा सोर्स टेबल में आपका जो फील्ड है, क्योंकि ये मेरी कस्टम टेबल है तो मुझे कुछ एक्स्ट्रा फील्ड भी मिलेंगे, जैसे सिस आईडी मुझे मिलेगा, ठीक है। तो मुझे, मैंने क्या कहा, मुझे क्या क्या मैप करना है, अपना नेम, फर्स्ट नेम, चलो क्विकली करते हैं इसको। मैंने कहा सोर्स का जो नेम है ना, उसको टारगेट के नेम से मैप कर दो,
इसको कॉल सेक बनाना है, यस या नो? मैंने कहा नहीं बनाना, सबमिट। ध्यान रखना मैं फील्ड मैपिंग कर रहा हूं एंड दिस इज अ सिंपल फील्ड मैपिंग, मैं कुछ नहीं कर रहा, ठीक है। सेकंड, एक और फील्ड, क्योंकि मैं पूरे 11 के 11 को फील्ड मैप करना पड़ेगा। अच्छा, फर्स्ट नेम को फर्स्ट नेम से मैप कर दो, ठीक है। चलो हम सिर्फ 3 ही करते हैं, हम ज्यादा नहीं करते, और एक कंपनी करते हैं हम, क्योंकि दीपेश ने बोला कि गलत डाला वहां पे, ठीक। और नंबर 3, कंपनी को कंपनी से सबमिट। अब मैंने क्या किया, मैंने इन दोनों की, इन तीनों फील्ड की मैपिंग कर दी, और कहां की वो ये रही। सोर्स का जो फर्स्ट नेम है वो टारगेट टेबल के फर्स्ट नेम की फील्ड में जाना चाहिए, सोर्स का जो नेम है वो टारगेट के नेम में जाना चाहिए, और जो इसका कंपनी है वो इसके कंपनी में जाना चाहिए। ऑल सेट हो गया, मेरा सारा काम हो गया यहाँ के हिसाब से। अब बारी आती है इसकी, ठीक, ओके, फाइन। अच्छा, इसमें ना कल एक चीज और याद दिलाना, मैं आपको मैपिंग का ही सिस्टम भी बताता हूँ। कल हम एक बार और इसी टॉपिक को थोड़ा सा रिवाइज करेंगे। नाउ क्लिक ऑन द रन ट्रांसफॉर्म। भाई मैपिंग हो गई, सब कुछ हो गया, ट्रांसफॉर्म रन करते हैं। ये था ना मेरा, ये मेरा क्या था, इंपोर्ट सेट जो बना था मेरा अभी, यही है ना, यूज नो बैच, ठीक। और कहां जाना चाहिए, यूजर डाटा अपलोड, ये मेरा ट्रांसफॉर्म मैप का नाम था। कौन सी टेबल है उसकी टारगेट टेबल, सीसी यूजर। क्लिक ऑन द ट्रांसफॉर्म। नाउ योर डेटा इज मूविंग, मतलब कि ये जो 5 फील्ड थे ये उठ के कहां गए, इसमें गए। हमने इसकी और इसकी मैपिंग पहले टेबल लेवल पे मैपिंग की, सॉरी यहाँ पे इसको टेबल टू टेबल मैप करते हैं पहले हम, टेबल के बाद फील्ड की मैपिंग की, और फिर हमने ट्रांसफॉर्म को रन किया। क्या मैसेज आया, स्टेट कंप्लीट, कंप्लीशन कोड सक्सेस, ट्रांसफॉर्मेशन कंप्लीटेड। मुझे देखना है क्या हुआ मेरे इसमें। यहाँ पर मेरे पास 3 ऑप्शन है। पहली बात कि जो मेरा इंपोर्ट सेट का टेबल था उसमें क्या गया, यहाँ पे चलते हैं। दूसरा, जो ट्रांसफॉर्म हुआ उसकी क्या हिस्ट्री है, और तीसरा, जो इंपोर्ट हुए रिकॉर्ड्स उसकी क्या हिस्ट्री है। उससे पहले हम क्विकली क्या करते हैं, यहाँ जाते हैं, और यूजर टेबल है ना हमारी, तो इसको हमारे अब मुझे लिस्ट भी चाहिए ना। हाँ, हमने किसके नाम डाला, नारायण का नाम डाला ना, नारायण हरी आ गए, ठीक है। हमने कौन कौन से रिकॉर्ड डाले, हमने 5 रिकॉर्ड डाले, नारायण, एसी, टीजी, एसी भी आ गया। हमने गलत क्या डाला था, यूएचसी, अरे ये भी आ गया। देखो इसने क्या किया, इसने एक कंपनी ने मेरे नाम से इंसर्ट करके रख दी, क्योंकि यहां पर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं थी कंपनी में अभी हमारे, एसआरपीएस के नाम से कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं थी, तो उसने नई कंपनी का रिकॉर्ड बनाया और इंसर्ट कर दिया। दिस इज अगेन अ बिजनेस रूल। ये बिजनेस रूल क्या कहता है कि मान लीजिए जब आप डाटा इंपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है, और अगर ड्रॉप डाउन वैल्यू में उसको वो डिजायर्ड वैल्यू नहीं मिलती, सो इट विल इंसर्ट अ न्यू रिकॉर्ड इन दैट पर्टिकुलर पार्ट। और दीपेश,
ये एरर नहीं है, सिस्टम का डिफाइंड स्ट्रक्चर है. ठीक है, मान लीजिए आप CMDB का डाटा अपलोड कर रहे हैं, आपकी कोई कैटेगरी जो एग्जिस्ट नहीं करती लेकिन आपके सोर्स सिस्टम में थी और आपने एक्सेल शीट में डाली, तो यहां पर जाके वो इंसर्ट कर देगा इसको. फॉर दैट यू नीड टू बी डीएक्टिवेट दैट बिजनेस रूल कि भाई अगर नहीं है ना तो मत इंसर्ट करो, एरर दे दो मुझे यहाँ पे. ठीक, अगर मैं इसको चेक करके देखूं, ठीक ठीक है. अब आते हैं यहां पर, पहले देखो इंपोर्ट सेट, उसने बोला ये रन हुआ था इंपोर्ट सेट, यस कंप्लीट हो गया. टोटल कितने थे, 5 रिकॉर्ड थे, 5 के 5 इंसर्ट करे. अपडेट कुछ नहीं था क्योंकि पहली बार रिकॉर्ड्स जा रहे हैं, इसलिए कुछ अपडेट नहीं है, कोई इग्नोर भी नहीं है, कोई स्किप भी नहीं है. यहां आ जाओ, ये रहे मेरे 5 रिकॉर्ड जो इंसर्ट हुए हैं, यही थे ना मेरे 5 रिकॉर्ड्स. राइट, सो यहां से आप चेक करते हो ये कौन सी जगह है. ये आपका स्टेजिंग एरिया है, ये आपका टेम्पररी प्लेस है जहां पे आप चेक करते हो भाई एक्सेल शीट में मैंने 500 रिकॉर्ड भेजे, 500 यहां पर आए के नहीं आए. अगर यहां पे भी नहीं है इसका मतलब पीछे से कुछ गड़बड़ है एक्सेल शीट में. ठीक, नाउ आई गो टू माय ट्रांसफॉर्म हिस्ट्री, ये रहा, ओपन इट. टोटल रिकॉर्ड 5, इंसर्ट 5, अपडेट 0000 और स्टेटस क्या है, कंप्लीट. इंपोर्ट लॉग, इंफॉर्मेशन क्या इंफॉर्मेशन दे रहा है कि बॉस आपका जो ट्रांसफॉर्म, जब ट्रांसफॉर्म आपने रन किया तो मैंने इस चीजों को उठाया, उसका इंपोर्ट सेट उठाया, ये टेबल थी, ये सोर्स था, ये कितने रिकॉर्ड्स किए, 5 रिकॉर्ड किए. देखो ये आ गया दीपेश आपके वाला, रेफरेंस फील्ड वैल्यू फॉर द कंपनी क्रेडिट SRPS. क्योंकि बिजनेस रूल वो रन हुआ उसके बैकग्राउंड में. इफ यू ओपन दिस लॉग हेयर, तो यहाँ पे मतलब अब यहाँ पर हमें क्या है, हमें डीप डाइव करना पड़ेगा पूरा का पूरा कि क्यों क्रिएट हुआ ये. बट एज पर माई अंडरस्टैंडिंग और मेरा जो एक्सपीरियंस कहता है वो ये है कि ये बिजनेस रूल सिस्टम में है जो रन करता है, और स्पेसिफिकली जब आप इंपोर्ट करते हैं डेटा एक्सेल शीट किसी भी थर्ड पार्टी टूल से या सोर्स से, तो यहाँ पर वो नया एंट्री आपको बना के दे देता है. ठीक है, तो वो चीज. नाउ गो टू द इंपोर्ट लॉग्स, ये देखो पूरे, मतलब ये पूरे इंपोर्ट लॉग है. मैंने जैसे कल कुछ प्रैक्टिस करके देखा तो मुझे दिखा ये सारा का सारा. ये ठीक, सो ऐसे ये मेरा प्रॉपर ट्रांसफॉर्म मैप काम करता है. इसमें अभी भी कुछ चीजें हमें डिस्कस करनी है. ठीक है, जैसे अब मान लो एक क्वेश्चन और, ऑलमोस्ट वी आर ऑन द क्लोजिंग पार्ट. मान लो मेरे इस टेबल में 50 फील्ड है, क्वेश्चन विल कम अतुल डू वी नीड टू डू 50 फील्ड्स मैपिंग मैनुअली. बहुत स्यापा है भाई, ये तो नहीं होगा. हमसे 11 फील्ड नहीं हुए बताओ, हमने 3 फील्ड किए उस चक्कर में. अगर यहाँ पे 500 फील्ड्स होंगे, सीएमडीबी का जो टेबल है, यूजर का जो टेबल है, उसमें 50 फील्ड्स हैं और मुझे 50 के 50 चाहिए. आई कैन डू द मैपिंग 1 by 1 by 1 मैनुअली, तो वो मैपिंग कैसे होगी, हम कल देखेंगे उसको. आज ये प्रॉपर मैनुअल पार्ट था, कल थोड़ा सा इसमें हम ऑटोमेशन चेक करके देखेंगे कैसे काम हो रहा है इसमें. क्लियर हो गई डाउट, कोई पॉइंट इसमें यहाँ पे डिस्कस करने के लिए. बोलो भाई शिल्पी, तेजल, ईश्वरी, नहीं देखना होगा करके पहले. हाँ देखना तो पड़ेगा. नाउ व्हाट यू हैव टू डू टुडे एंड दैट इज रिकमेंडेड, ये पूरा का पूरा ट्रांसफॉर्म मैप बना हुआ है, आपको सेम अपने नाम से बनाना है और यूजर टेबल में इंसर्ट करना है. डोंट डू एनी R&D कि मैं ऐसे करके देखता हूँ या मैं वैसे करके देखता हूँ, नहीं कुछ नहीं करना. नॉर्मल जो स्टेप्स मैंने बताए, एक्सेल शीट डाउनलोड करो. ठीक है, रुको मैं एक्सेल शीट भेज देता हूँ, इजी रहेगा आप सबके लिए. ठीक है, एक्सेल शीट ये वाला जो मैं भेजूंगा सिस्टम में, वो डाउनलोड करो. ठीक, उसमें रिकॉर्ड्स डालो,
टेबल बनाओ अपना नया और फिर वहां से इंसर्ट करो. ठीक है ईश्वरी तेजल, कोई डाउट? क्योंकि ये जरूरी है होमवर्क करना, अदरवाइज कल के बाद आपको नहीं समझ में आएगा ये. हाँ गई ईश्वरी. ओके लेट मी स्टॉप द रिकॉर्डिंग. एनी अदर डाउट क्वेश्चन सो दैट आई कैन गो एंड स्टॉप द रिकॉर्डिंग देन. तेजल? नो सर. दीपेश? नो आई एम गुड. संतोष? या लुक्स फाइन हियर संतोष. नारायण? आई एम गुड. फाइन सो लेट मी स्टॉप द रिकॉर्डिंग देन.